तो दोस्तों देख सकते हैं ये वैगनर है न्यू मॉडल वाला। तो इसका रनिंग बूट पे मार खा चुका है। आपको दिखाता हूँ, ये देखिए दोनों साइड का रनिंग बूट जो है ये एकदम मार खा के अंदर घुस गया। तो आज मेरे पास ये आया है, तो इस रनिंग बूट को अभी उठा के मतलब ठीक ठाक करके इसमें रीपेंट करेगा। तो देखिए दोनों साइड का मार खा चुका है, एकदम अंदर चला गया। एक साइड का उठा चुका हूँ, तो इसे अभी उठाया, देख सकते हैं पूरा लगभग। अभी इसमें पुटिंग कटेगा, उसके बाद पेंट करेगा तो मालूम पता ही नहीं चलेगा। पेंट करने के बाद भी आपको दिखाएगा, देख सकते हैं आप। ओके, बाय बाय।